Unit 1. Inspiration. Reading C. A great moment for all those children. Telephone interview with Kailash Satyarthi following the announcement of the 2014 Nobel Peace Prize, 10th October 2014. The interviewer is Adam Smith, Chief Scientific Officer of Nobel Media. Hello. Hello, Mr. Satyarthi. Speaking. Hello. Hello, my name is Adam Smith, calling from the Nobel Prize website in Stockholm. Congratulations on the award of the Nobel Prize. Thank you so much. Thank you very, very much. You have given the great honor and to hundreds of millions of children in the world who are deprived of their childhood and health and education and fundamental right to freedom. It is a great moment for all those children, and thank you very much for that. Well, thank you. It is also a great honor for every Indian citizen, and I am really, really thankful to all of you. That's very kind of you. Thank you. What message do you hope that the prize award will deliver to the world? Well, I'm quite hopeful and rather sure that this will help in giving bigger visibility and attention to the cause of children who are most neglected and most deprived. This will also inspire individuals, activists, governments, business houses, corporate to work hand in hand to fight this out. And I am quite hopeful about it that the recognition of this issue will help in mobilizing bigger support for the cause. Marvelous! This will focus a lot of attention on your work. How can people around the world help you with your mission? First of all, everyone must acknowledge and feel that child slavery still exists in the world in its ugliest face and form. And this is an evil, which is crime against humanity, which is intolerable, which is unacceptable, and which must go. That sense of recognition must be developed first of all. And secondly, there is a need of higher amounts of political will. There is a need of higher amount of corporate engagement and the engagement of the public towards it. So, everybody has a responsibility to save and protect the children on this planet. Thank you. And I suppose there is End Child Slavery Week coming up in November, so everybody can get. Of course, yes, we are going to organize End Child Slavery Week from 19th November to 25th November. And that would be an annual event which we would be organizing every year on different aspects of child slavery. And this year, we are demanding to the information community that the abolition of child slavery must be incorporated into the post-millennium development goal or the sustainable development goal. So, that would be the emphasis of this year's End Child Slavery Week. Thank you very much indeed for speaking to us. And again, our congratulations on the award of the Nobel Prize. Thank you once again on behalf of all my organizations whom I work with, all the activists and all my fellow Indians. Thank you. Bye-bye. Visibility and attention to the cause of children who are most neglected and most deprived. This will also inspire individuals, activists, governments, business houses, corporate to work hand in hand to fight this out. And I am quite hopeful about it that the recognition of this issue
will help in mobilizing bigger support for the cause. Marvelous! This will focus a lot of attention on your work. How can people around the world help you with your mission? First of all, everyone must acknowledge and feel that child slavery still exists in the world in its ugliest face and form. And this is an evil, which is crime against humanity, which is intolerable, which is unacceptable, and which must go. That sense of recognition must be developed first of all. And secondly, there is a need of higher amounts of political will, and that would be an annual event which we would be organizing every year on different aspects of child slavery. And this year we are demanding to the information community that the abolition of child slavery must be incorporated into the post-millennium development goal or the sustainable development goal. So that would be the emphasis of this year's End Child Slavery Week. Thank you very much indeed for speaking to us. And again, our congratulations on the award of the Nobel Prize. Thank you once again on behalf of all my organizations whom I work with, all the activists and all my fellow Indians. Thank you. Bye-bye. Visibility and attention to the cause of children who are most neglected and most deprived. This will also inspire individuals, activists, governments, business houses, corporate to work hand in hand to fight this out. And I am quite hopeful about it that the recognition of this issue will help in mobilizing bigger support for the cause. Marvelous! This will focus a lot of attention on your work. How can people around the world help you with your mission? First of all, everyone must acknowledge and feel that child slavery still exists in the world in its ugliest face and form. And this is an evil, which is crime against humanity, which is intolerable, which is unacceptable, and which must go. That sense of recognition must be developed first of all. And secondly, there is a need of higher amounts of political will, and that would be an annual event which we would be organizing every year on different aspects of child slavery. And this year we are demanding to the information community that the abolition of child slavery must be incorporated into the post-millennium development goal or the sustainable development goal. So that would be the emphasis of this year's End Child Slavery Week. Thank you very much indeed for speaking to us. And again, our congratulations on the award of the Nobel Prize. Thank you once again on behalf of all my organizations whom I work with, all the activists and all my fellow Indians. Thank you. Bye-bye. Hello students, how all are you? I hope you all will be fine at your place. Today, as going through the reading section, आप जान चुके हैं कि वी आर गोइंग थ्रू आवर नेक्स्ट लेसन ऑफ क्लास 10th, राइट? एंड इट इज़ फ्रॉम द सेम यूनिट, फर्स्ट यूनिट, इंस्पिरेशन. द लेसन नेम इज़ द ग्रेट मोमेंट फॉर ऑल दोज चिल्ड्रन. इट मीन्स एक महान मोमेंट फॉर उन सभी बच्चों के लिए. नाउ फॉर हूम, सबसे बड़ी बात है, द deprived children, right? The children who were ignored from their rights, their education, their health, and many more. So this is a great inspirational lesson which teaches us
about our life. See, as we all live our life, but this lesson teaches us that if someone live his or her life in a way that he is giving his valuable time of life to the society for some good deeds, so automatically he will be known for more long years. जब हम कोई काम ऐसा करते हैं जो कि सोसाइटी के लिए नोबल हो या नेक काम हो, जब भी कोई नोबल वर्क होता है तो उस व्यक्ति को नोबल काम के लिए पहचाना जाता है. टुडे वी आर टॉकिंग अबाउट मिस्टर कैलाश सत्यार्थी. एज कैलाश सत्यार्थी इज नोन फॉर द नोबल पीस प्राइज विनर. Now here I am talking about Kailash Satyarthi for their struggle against the suppression of children and the young people and for the right of all the children to the education. यहाँ पे जो कैलाश सत्यार्थी हैं उन्होंने क्या किया है, उन्होंने एक स्ट्रगल किया है, अपना एक कर्तव्य निभाया है, बहुत जूझे हैं वो. किस लिए? उन बच्चों के लिए जिनको उनके फंडामेंटल राइट्स नहीं मिले थे, उनको पढ़ने का अधिकार नहीं था, उनको क्या कहते हैं स्लेवरी में जो बच्चे, मतलब किसी के अधीन होकर जो बच्चे काम कर रहे थे, उन सब के अगेंस्ट उन्होंने स्ट्रगल किया है और उन सभी बच्चों को वहाँ से फ्री कराने का काम किया है. और वो सभी बच्चे वहाँ से फ्री होकर के क्या कर रहे हैं, आज अपने राइट्स को जानते हैं, समझते हैं, उसका यूज़ करते हैं और वो डिप्राइव्ड ना होकर के अब एक एक्सेप्टेड चाइल्ड में हो चुके हैं, कन्वर्ट कर दिए गए हैं, उनको प्रॉपर एजुकेशन फैसिलिटी दी जा रही है. ये सब किन के बदौलत हुआ? जस्ट बिकॉज ऑफ कैलाश सत्यार्थी. एंड वन मोर थिंग बच्चों, कैलाश सत्यार्थी इज द फिफ्थ नोबल प्राइज विनर फ्रॉम इंडिया एंड द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग इज दैट ही वॉज द सेकेंड इंडियन हु वॉज अवॉर्डेड बाय नोबल पीस प्राइज आफ्टर मदर टेरेसा. शी वॉज अवॉर्डेड ऑन 1979. नाउ जस्ट बिकॉज टू इन्हांस योर नॉलेज I am giving some information about Nobel Prize to all of you. Nobel Prize, it is the world's most prestigious prize. It is given for peace, science, economics, medicines, physics and chemistry. This prize is named after the 19th century of scientist, a great scientist, Alfred Nobel. Sir Alfred Nobel, as you know that he invent dynamite, right? And now how this prize has been given? From some part from his wealth he donated some part to this fund, or he funded some part of his wealth for this work, just because to award the people or to honor the people who have conferred the greatest benefit to humankind. उन्होंने अपने वेल्थ का कुछ भाग इस सोसाइटी के नाम कर दिया, नोबल पीस प्राइज या नोबल प्राइज के नाम कर दिया, कि वो अलग अलग फील्ड में उन लोगों को ऑनर कर सके जो कि ह्यूमन के लिए, जिन्होंने मनुष्य प्रजाति के लिए कुछ स्पेसिफिक, कुछ इम्पॉर्टेंट, कुछ अलग काम किया हुआ है. सो बच्चों, दिस इज़ ऑल अबाउट द ऑथर एंड दिस इज़ ऑल अबाउट द नोबल प्राइज. लेट्स गेट टूवर्ड्स द लेसन. सो दिस इज़ अ टेलीफोनिक इंटरव्यू बिटवीन कैलाश सत्यार्थी एंड एज वेल the interviewer Adam Smith.
Kailash Satyarthi was awarded by Nobel Peace Prize 2014 on 10th October 2014. After this award ceremony, the interview was followed, and the interview was taken by Adam Smith. Adam Smith was the chief scientific officer of Nobel Media. This Nobel Prize is given for the Nobel cause to the person who worked for the humankind. So, now, in the beginning of the lesson, you will see that the greeting parts is going on. Greeting matlab ek dusre ko wish karna, hello, just like they are on telephonic conversation. The interview was telephonic, so kis tarah ka conversation hoga? Shuru mein jis tarike se hum hello, who are you, is tarike se bolte hai, but chuki Adam Smith ne phone lagaya tha, as Adam Smith called Kailash Satyarthi, he talked first and he said, hello, I'm Adam Smith calling you from Nobel Prize website in Stockholm. He congratulated him. Kis liye congratulate kiya tha? Kyunki Kailash Satyarthi ko Nobel Peace Prize mila tha. Just because of it, unhone ek interview bhi arrange kiya tha aur saath hi saath unko interview ke starting mein hi kya kiya, unko congratulate kiya. In answering this congratulation, उन्होंने क्या विश किया, किसने, कैलाश सत्यार्थी ने, उन्होंने कहा थैंक यू सो मच फॉर दिस ऑनर, यू हैव गिव अस अ बिग ऑनर नॉट ओनली टू मी जस्ट ऑल्सो टू दोज चिल्ड्रन हु आर डिप्राइव्ड फ्रॉम हेल्थ एजुकेशन चाइल्डहुड एंड देयर फंडामेंटल राइट्स ऑफ फ्रीडम. उन्होंने ये कहा कि मैं आपका बहुत बहुत आभारी हूँ कि आपने मुझे क्या किया है, ऑनर किया है, एंड यू जस्ट नॉट ओनली ऑनर मी बट ऑल्सो दोज चिल्ड्रन, बल्कि उन बच्चों को भी ऑनर किया है हु वर डिप्राइव्ड फ्रॉम देयर चाइल्डहुड, जो अपने बचपन से दूर हो चुके हैं, अपने हेल्थ से, अपनी एजुकेशन से और अपने फंडामेंटल राइट्स ऑफ फ्रीडम से भी दूर हो चुके हैं. ही अगैन थैंक्स टू मिस्टर एडम स्मिथ इन द बिहाफ ऑफ इंडियन सिटीजन बिकॉज कैलाश सत्यार्थी इज एन इंडियन मैन, इज एन इंडियन, सो जस्ट बिकॉज ऑफ इट उन्होंने कहा, क्या कहा कि इन बिहाफ ऑफ इंडियन पीपल आई ऑल्सो वॉन्ट टू थैंक यू कि आपने मुझे क्या किया है, नॉमिनेट किया है. ये हम सभी इंडियंस के लिए बहुत ऑनर की बात है कि हमारे देश में नोबल प्राइज अचीव किया है. Now again, in the next part of lesson, again Adam Smith asked the question to Kailash Satyarthi. He asked, what message do you hope this prize will deliver to the world? उन्होंने कहा कि आप क्या सोचते हैं या आप क्या समझते हैं कि या आप क्या आशा करते हैं कि इस प्राइज से इस पूरे वर्ल्ड को क्या मैसेज मिलेगा, क्या संदेश मिलेगा. राइट, बाय आंसरिंग दिस क्वेश्चन कैलाश सत्यार्थी सीज दैट दिस विल एनहांस द विजिबिलिटी एंड अटेंशन टुवर्ड्स द चिल्ड्रन हु वर डिप्राइव्ड एंड द चिल्ड्रन हु आर डिप्राइव्ड दे विल बी नॉट इग्नोर्ड नाउ. Right, they will be accepted, they will be tried to be accepted, and the different institutions will be inspired, like individuals, activists, also government, business houses, corporate, they will work hand to hand to fight with this. उन्होंने ये भी कहा कि ये जो मुझे पुरस्कार मिला है ये केवल, ये न ही केवल जो है लोगों में, इन बच्चों को जो कि डिप्राइव्ड है, जो इग्नोर्ड हैं, उनके प्रति लोगों की सहानुभूति बढ़ाएगा और लोगों की जो विजन है, मतलब देखने का तरीका है, उसको बदलेगा और उनको, इन लोगों को हेल्प करने के लिए एक नेक
काम के लिए एक मकसद देगा, बल्कि साथ ही साथ ये जो अलग अलग एक्टिविस्ट होते हैं, जो अलग अलग कार्यों के लिए एक्टिविटी परफॉर्म करते हैं, दूसरी चीज़ जो बिजनेस होम्स होते हैं, जो इंडिविजुअल मतलब जो स्वतंत्र इन चीज़ों के बारे में काम करना चाहते हैं, जो सोशल वर्कर्स होते हैं, राइट, और साथ ही साथ गवर्नमेंट और कॉर्पोरेट पीपल, ये सब क्या करेंगे, मिलकर हैंड टू हैंड दे विल फाइट हैंड टू हैंड फॉर दिस. नाउ हैंड टू हैंड, दिस इज अ फ्रेज यूज्ड हियर, राइट. हैंड टू हैंड का मीनिंग होता है एसोसिएट, रिलेटेड और कनेक्टेड. तो इसका मतलब ये हुआ द पीपल दे कॉल्ड अप, जस्ट लाइक इंडिविजुअल, एक्टिविस्ट, गवर्नमेंट एंड कॉर्पोरेट वर्कर्स, बिजनेस हाउसेस, दे विल वर्क टूगेदर फॉर द बेनिफिट ऑफ दीज deprived children, है ना. अब उनको इग्नोर नहीं किया जाएगा, ये सारे लोग मिलकर क्या करेंगे, एक इन deprived बच्चों के लिए, उनकी एजुकेशन के लिए, उनके फंडामेंटल राइट्स के लिए काम करेंगे. बच्चों आप लोगों ने कई बार एक एडवर्टाइजमेंट देखा होगा, फॉर एग्जाम्पल एरियल, सर्फ एक्सेल, इन सब के साथ एक बहुत अच्छा मैसेज भी दिया जाता है कि आफ्टर अ परचेज डोनेट 1 रुपी और सम अमाउंट फॉर द सेक ऑफ दिस काइंड ऑफ चिल्ड्रंस, ताकि उनको एजुकेशन दिया जा सके. आपका 1 रुपया या कुछ अमाउंट, कुछ छोटा सा डोनेशन उनके बहुत मदद कर सकता है. ये आपने कहीं ना कहीं सुना होगा, जैसा कि आप स्क्रीन पर भी देख रहे हैं, ये इस तरह के एडवर्टाइजमेंट्स चलते हैं. सो दे आर द पीपल आर एक्चुअली नाउ वर्किंग फॉर द सेक ऑफ दीज काइंड्स ऑफ डिप्राइव्ड चिल्ड्रन हु आर डिप्राइव्ड फ्रॉम देयर हेल्थ, एजुकेशन, चाइल्डहुड एंड फंडामेंटल राइट्स ऑफ फ्रीडम. नाउ आफ्टर दिस रिप्लाई एडम स्मिथ वॉज सो happy by listening this, and he said, wonderful, what an unbelievable view and thought toward your concept. Kya baat hai, bahut acha laga ye sunkar. Then he asked again one more question. Unhone ek aur prashn pucha, and the question was, how can people around the world help you with your mission? Aapke mission ke saath, aapka mission kya tha? कैला सत्यार्थी का उनका मिशन था कि चाइल्ड स्लेवरी को एंड किया जाए, और जितने भी डिप्राइव चाइल्ड है या ऐसे बच्चे जिनसे उनका एजुकेशन, राइट, और जिनसे उनका चाइल्डहुड कहीं ना कहीं छिन गया है, डिप्राइव मतलब वो अपने बचपन से दूर हो चुके हैं या अपने पढ़ाई से दूर हो चुके हैं, मतलब उनसे ये सारी फैसिलिटीज़ छीन गई, तो डिप्राइव्ड हो चुके हैं, तो उन बच्चों के लिए वो जो स्ट्रगल कर रहे थे, यही उनका मिशन था. तो इन मिशन में जो पीपल अराउंड द वर्ल्ड हैं, मतलब जो पूरे विश्व के लोग हैं, उनको किस तरीके से मदद कर सकते हैं. बाई गिविंग द आंसर, कैलाश सत्यार्थी सेट, उन्होंने कहा कि फर्स्ट ऑफ ऑल पीपल हैव टू एक्नॉलेज एंड फील दैट स्टिल चाइल्ड स्लेवरी एग्जिस्ट इन दिस वर्ल्ड, कि अभी भी चाइल्ड स्लेवरी इस विश्व में एग्जिस्ट कर रही है, मतलब अभी भी पाई जाती है, एंड दिस इज़ द अगलीएस्ट पार्ट ऑफ अवर वर्ल्ड, और ये हमारी दुनिया का, ये हमारी अर्थ का सबसे अगलीएस्ट पार्ट है, क्योंकि हम जो है छोटे छोटे बच्चों से काम करा रहे हैं, उनको पेमेंट दे रहे हैं, और उनको पे कर भी रहे हैं तो उनके काम के अनुसार नहीं कर रहे हैं, स्टिल उन छोटे बच्चों से काम कराना या उनको फोर्स करना किसी भी ऐसे काम के लिए जो कि उनकी उम्र के लायक नहीं है, अभी उनकी उम्र एजुकेशन की है, उनके खेलने कूदने की, अपने बचपन इंजॉय करने की है, अगर इसके अलावा उनसे बाहर के कोई काम कराए जाते हैं तो ये कानूनन अपराध माना जाता है, इट्स अ क्राइम, राइट. सो यहाँ पे वही कहना चाहते हैं कि दिस इज़ द अगलीएस्ट फेस ऑफ अवर वर्ल्ड और अर्थ, और ये और एक चीज़ एड ऑन करते हैं कि दिस इज़ द थिंग विच इज़ इनटॉलरेबल एंड ऑल्सो अनएक्सेप्टेबल. ये जो चीज़ है वो इनटॉलरेबल है और अनएक्सेप्टेबल है. इनटॉलरेबल जिसको बिल्कुल बर्दाश्त नहीं किया जा सकता, अनएक्सेप्टेबल जिसको एक्सेप्ट नहीं किया जा सकता. तो
चाइल्ड स्लेवरी है इसको एक्नॉलेज करना और फील करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये हमारी दुनिया का या हमारे देश का या पूरे विश्व का सबसे अगलीस्ट फेस है। सेकेंडली, ये इनकी पहली बात थी, जब लोग इसको रिकॉग्नाइज कर लेंगे, इसको एक्नॉलेज कर लेंगे, तो उसके लिए क्या करने लगेंगे, दे विल ट्राई टू वर्क फॉर इट। ठीक है, वो उसके लिए काम करना स्टार्ट कर देंगे, उन बच्चों को बचाने की कोशिश करने लग जाएंगे। दे विल वर्क हैंड टू हैंड टू फाइट विद दिस। उन्होंने ये भी कहा कि ये जो मुझे पुरस्कार मिला है, ये ना ही केवल जो है लोगों में इन बच्चों को जो कि डिप्राइव्ड है, जो इग्नोर्ड हैं, उनके प्रति लोगों की सहानुभूति बढ़ाएगा और लोगों की जो विजन है, मतलब देखने का तरीका है, उसको बदलेगा और उनको इन लोगों को हेल्प करने के लिए एक नेक काम के लिए एक मकसद देगा। बल्कि साथ ही साथ ये जो अलग अलग एक्टिविस्ट होते हैं, जो अलग अलग कार्यों के लिए एक्टिविटी परफॉर्म करते हैं, दूसरी चीज़ जो बिजनेस होम्स होते हैं, जो इंडिविजुअल मतलब जो स्वतंत्र इन चीज़ों के बारे में काम करना चाहते हैं, जो सोशल वर्कर्स होते हैं, राइट, और साथ ही साथ गवर्नमेंट और कॉरपोरेट पीपल, ये सब क्या करेंगे, मिलकर हैंड टू हैंड दे विल फाइट हैंड टू हैंड फॉर दिस। Now, hand to hand, this is a phrase used here, right? Hand to hand का meaning होता है associate, related और connected. तो इसका मतलब ये हुआ, the people they called up, just like individual, activist, government and corporate workers, business houses, they will work together for the benefit of these deprived children, है ना। अब उनको ignore नहीं किया जाएगा, ये सारे लोग मिलकर क्या करेंगे, एक इन deprived बच्चों के लिए, उनकी education के लिए, उनके fundamental rights के लिए काम करेंगे। बच्चों, आप लोगों ने कई बार एक advertisement देखा होगा, for example Ariel, Surf Excel, इन सब के साथ एक बहुत अच्छा मैसेज भी दिया जाता है कि आफ्टर अ परचेज डोनेट 1 रुपी और सम अमाउंट फॉर द सेक ऑफ दिस काइंड ऑफ चिल्ड्रंस, ताकि उनको एजुकेशन दिया जा सके। आपका 1 रुपया या कुछ अमाउंट, कुछ छोटा सा डोनेशन उनके बहुत मदद कर सकता है। ये आपने कहीं ना कहीं सुना होगा, जैसा कि आप स्क्रीन पर भी देख रहे हैं, ये इस तरह के एडवर्टाइजमेंट्स चलते हैं। बाय गिविंग द आंसर, कैलाश सत्यार्थी सेट, उन्होंने कहा कि फर्स्ट ऑफ ऑल पीपल हैव टू एक्नॉलेज एंड फील दैट स्टिल चाइल्ड स्लेवरी एग्जिस्ट इन दिस वर्ल्ड, कि अभी भी चाइल्ड स्लेवरी इस विश्व में एग्जिस्ट कर रही है, मतलब अभी भी पाई जाती है, एंड दिस is the ugliest part of our world, और ये हमारी दुनिया का, ये हमारी अर्थ का सबसे ugliest part है, क्योंकि हम जो है छोटे छोटे बच्चों से काम करा रहे हैं, उनको पेमेंट दे रहे हैं और उनको पे कर भी रहे हैं, तो उनके काम के अनुसार नहीं कर रहे हैं, स्टिल उन छोटे बच्चों से काम कराना या उनको फोर्स करना किसी भी ऐसे काम के लिए जो कि उनकी उम्र के लायक नहीं है। अभी उनकी उम्र एजुकेशन की है, उनके खेलने कूदने की, अपने बचपन इंजॉय करने की है। अगर इसके अलावा उनसे बाहर के कोई काम कराए जाते हैं तो ये कानूनन अपराध माना जाता है, इट्स अ क्राइम, राइट। सो यहाँ पे वही कहना चाहते हैं कि दिस इज़ द अगलीस्ट फेस ऑफ अवर वर्ल्ड और अर्थ, और ये और एक चीज़ एड ऑन करते हैं कि दिस इज़ द थिंग विच इज़ इनटॉलरेबल एंड ऑल्सो अनएक्सेप्टेबल। ये जो चीज़ है वो इनटॉलरेबल है और अनएक्सेप्टेबल है। इनटॉलरेबल जिसको बिल्कुल बर्दाश्त नहीं किया जा सकता, अनएक्सेप्टेबल जिसको एक्सेप्ट नहीं किया सकता। तो चाइल्ड स्लेवरी है, इसको एक्नॉलेज करना और फील करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये हमारी दुनिया का या हमारे देश का या पूरे विश्व का सबसे अगलीस्ट फेस है। सेकेंडली, ये इनकी पहली बात थी, जब लोग इसको रिकॉग्नाइज कर लेंगे, इसको एक्नॉलेज कर लेंगे, तो उसके लिए क्या करने लगेंगे, दे विल ट्राई टू वर्क फॉर इट। ठीक है, वो उसके लिए काम करना स्टार्ट कर देंगे, उन बच्चों को बचाने की कोशिश करने लग जाएंगे।
ठीक है। और सेकेंडली उन्होंने ये भी कहा कि यहाँ पर जो है नीड ऑफ हायर पॉलिटिकल विल, कॉर्पोरेट एंगेजमेंट एंड द एंगेजमेंट ऑफ पब्लिक टूवर्ड इट इज़ नेसेसरी, है ना, कि यहाँ पे जो है लोगों का खुद का एंगेजमेंट होना ज़रूरी है। सबसे बड़ी ज़रूरत है पॉलिटिकल विल की, क्योंकि जो हमारी देश की गवर्नमेंट है अगर वो कोई एक्शन नहीं लेगी तो कोई इंडिविजुअल कम्प्लीटली इसको इग्नोर कम्प्लीटली इस पर काम नहीं कर सकता या इसको रोक नहीं सकता। तो सबसे बड़ी बात है कि पॉलिटिकल विल की ज़रूरत है, और दूसरी चीज़ ये कॉरपोरेट और पब्लिकली ये लोग सब मिलकर हैंड टू हैंड जब वर्क करेंगे तभी इन चीज़ पर फोकस कर पाएंगे और इन बच्चों के डेवलपमेंट पर काम कर पाएंगे। नाउ लिसनिंग दिस ही वॉज फीलिंग वेरी नाइस, वो उनके कॉन्सेप्ट को और उनकी सोच को सुनकर एडम स्मिथ बहुत खुश थे। उन्होंने उनको धन्यवाद कहा, थैंक्स बोला, और उसके बाद उन्होंने वन मोर थिंग ऐड की, ही सेड दैट आई सपोज दैट देर इज एंड चाइल्ड सलेवरी वीक कमिंग अप इन नेक्स्ट फ्यू डेज एंड सबको ये बारे में पता होना चाहिए। तो वॉट इज़ एंड चाइल्ड सलेवरी वीक, देखिए बेटा जैसे कि शब्द से ही क्लियर है एंड चाइल्ड सलेवरी वीक, है ना। सो दिस इज़ द थिंग, ये पूरे ओवरऑल वर्ल्ड में सेलिब्रेट किया जाता है अगेंस्ट द चाइल्ड सलेवरी एंड चाइल्ड लेबर, ठीक है। द मेन फोकस ऑफ दिस वीक इज़ ऑल अबाउट वीक ऑफ एक्शन टेकन अगेंस्ट चाइल्ड लेबर थ्रू आउट द ईयर, और दिस ईयर इट इज़ गोइंग टू बी ऑर्गेनाइज और शेड्यूल्ड ऑन June 2023, मीन्स अभी इस साल ये जून में ऑर्गेनाइज या शेड्यूल किया जा सकता है चाइल्ड सलेवरी वीक। और सबसे बड़ी बात क्या होती है, इस चाइल्ड सलेवरी वीक में ये डिसाइड किया जाता है कि वॉट आर द एक्टिविटीज़, एक्शंस एंड इवेंट्स अराउंड द वर्ल्ड विल प्रोवाइड एन अपॉर्चुनिटी टू शोकेस द प्रोग्रेस ऑफ एलिमिनेशन ऑफ चाइल्ड लेबर। ये पूरी तरीके से यहाँ पे इन चीज़ों पर फोकस किया जाता है कि ऐसे कौन से एक्शंस लिए जाएंगे, कौन सी एक्टिविटीज़ परफॉर्म की जाएंगी, और साथ ही साथ ऐसे कौन से इवेंट्स ऑल ओवर द वर्ल्ड होने चाहिए जिससे कि जो वर्ल्ड में जो चाइल्ड स्लेवरी या चाइल्ड लेबर चल रहा है उसको एलिमिनेट किया जा सके। सो दिस इज़ अबाउट कि एंड चाइल्ड स्लेवरी भी क्या होता है। अब एंड चाइल्ड सलेवरी वीक उस समय नवंबर में शेड्यूल होने वाला था, और एडम स्मिथ ने कहा कि जैसे कि आप जान रहे हैं कि इस साल एंड चाइल्ड सलेवरी वीक नवंबर में शेड्यूल होने वाला है तो सभी लोगों को इस बारे में पता होना चाहिए। तो इस पर कैलाश सत्यार्थी कहते हैं येस ऑफ कोर्स एंड चाइल्ड सलेवरी वीक इज़ गोइंग टू बी शेड्यूल्ड बिटवीन 19th November to 25th November। और दूसरी चीज़ उन्होंने ये कहा कि वी आर डिमांडिंग ऑन द इंफॉर्मेशन कम्युनिटी दैट द अबोलिशन ऑफ चाइल्ड स्लेवरी मस्ट बी इनकॉर्पोरेटेड विद द पोस्ट मिलेनियम डेवलपमेंट गोल एंड सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल। इसका मतलब ये होता है कि यहाँ पे वो डिमांड कर रहे थे, जैसे कि मैंने आपको बताया कि हर साल जो है एंड चाइल्ड सलेवरी वीक में इस तरह के एक्शंस और एक्टिविटीज़ को शेड्यूल किया जाता है कि साल भर इन पर काम किया जाएगा और उसके बाद क्या कोशिश की जाएगी कि चाइल्ड लेबर को वर्ल्ड से एलिमिनेट किया जाए, राइट। तो ऑन दैट ईयर ऑन बिटवीन 19th November to 25th November उन्होंने जो डिमांड की थी, क्योंकि ये लोग ऑर्गेनाइज़र थे, उनका डिमांड था इंफॉर्मेशन कम्युनिटी से कि जो चाइल्ड स्लेवरी को एबोलिश करने के लिए ये लोग क्या करें, इनकॉर्पोरेट करें किसके साथ, पोस्ट मिलेनियम डेवलपमेंट गोल के साथ। पोस्ट मिलेनियम डेवलपमेंट गोल क्या होता है, पोस्ट मिलेनियम का मतलब होता है आफ्टर ए टाइम पीरियड ऑफ 1000 ईयर्स, ऐसे कार्य को इनकॉर्पोरेट करें यानी सम्मिलित करें जो कि नेक्स्ट 1000 ईयर तक काम करता रहे और सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल के रूप में इसे लिया जाए। सस्टेनेबल मतलब होता है टिकाऊ, ठीक है, तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल के रूप में इसको लिया जाए। And this is the reply of
कैला सत्यार्थी टू एडम स्मिथ. सो इतना सुनने के बाद एडम स्मिथ सेड, दिस इज़ इंडीड टॉकिंग टू यू, आई रियली फील वेरी ग्लैड टॉकिंग विथ यू. और उन्होंने थैंक्स अगेन कहा. इसके बाद कैलाश सत्यार्थी ने अगेन उन्होंने कहा कि इन बिहाफ ऑफ आवर इंडियन पीपल आई वॉन्ट टू थैंक यू फॉर गिविंग अस एंड ग्रेट गिविंग अस अ ग्रेट ऑनर. और उसके बाद उन दोनों ने अपना फ़ोन हंग अप कर दिया. इस तरीके से ये इंटरव्यू कंडक्ट हुआ. एंड दिस इज़ द लेसन ऑफ द मोमेंट फॉर दोज, द ग्रेट मोमेंट फॉर दोज चिल्ड्रन. मतलब ये मोमेंट वो था जो कि कैलाश सत्यार्थी ने स्टार्ट किया था और उन्होंने स्ट्रगल किया था डिप्राइव चिल्ड्रन को उनके जितने भी राइट्स हैं उनको दिलाने के लिए, उन इग्नोर्ड चिल्ड्रंस को जो कि अपने डिफरेंट राइट्स से, अपने चाइल्डहुड से, साथ ही साथ अपने एजुकेशन से डिप्राइव्ड हो चुके थे, दूर हो चुके थे, उनके लिए वो स्ट्रगल कर रहे थे. और उन्होंने ये वीक ऑर्गेनाइज भी किया था और एक डिमांड भी रखी थी. सो दिस इज़ ऑल अबाउट द लेसन. आई होप यू अंडरस्टैंड. नाउ कमिंग टू द वर्ड मीनिंग्स ऑफ दिस लेसन.